छोड़ेंगे न हम तेरा साथ, ओ साथी मरते दम तक। छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ, ओ साथी मरते दम तक। मरते। नमस्कार, ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के अमेठी के जामू ब्लॉक से, जहां पर मंडका गांव में आरिफ नाम के शख्स का एक सारस पक्षी दीवाना हो गया है। ये सारस पक्षी आरिफ के साथ बाजार जाता है, आरिफ के साथ खाना खाता है और इतना ही नहीं, ये जो सारस पक्षी है इसकी चर्चा पूरे इलाके में हो रही है। उसके अलावा हम आपको बता दें कि जैसे इस सारस के पैर में चोट लगी, आरिफ ने इसका इलाज किया और उसके बाद ये